हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। आज हम पढ़ेंगे द फायर गॉड एंड द क्वेल, मतलब अग्नि देवता और एक बुलबुल चिड़िया की स्टोरी। वन ए क्वेल लिव्ड इन ए नेस्ट। एक चिड़िया थी जो घोंसले में रहती थी विथ इट सिबलिंग। उसकी एक बहन भी थी, जो सगी बहन। नाउ अब दिस क्वेल वॉज डिफरेंट फ्रॉम इट इज सिबलिंग। वह अपनी बहन से, सगी बहन से बिल्कुल अलग थी। अनलाइक द अदर क्वेल्स, जैसे और होती हैं। इट नेवर एट वॉर्म और इंसेक्ट। वो किसी भी जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं उनको नहीं खाती थी। इट रिलेट ओनली ऑन ट्विग्स। As a result, it's become weak one day. इस जब वो छोटे कीड़ों को नहीं खाती थी तो वो कमज़ोर होती चली गई। वन डे, एक दिन। while the other quail were away looking for food, जब दूसरी जो चिड़िया थी वो खाना ढूंढने गई थी। ए फायर ब्रोक आउट द जंगल। तो जंगल में उस समय क्या हो गया था, आग लग गई थी। वन बाय वन ऑल द एनिमल रन अवे फ्रॉम द फॉरेस्ट। तो वहाँ से एक एक करके सारे जानवर भागने लगे। बट द क्वेल नॉट फ्लाई। जो दूसरी चिड़िया थी वो वहाँ से उड़ी नहीं। इट वॉज वेरी वीक, क्योंकि वो बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। स्लोली धीरे धीरे। द फायर क्लोज्ड इन द क्वेल्स। जब आग चिड़िया के पास आने लगी नेस्ट में, घोंसले में। द क्वेल सेड टू द फायर गॉड। तो चिड़िया ने अग्निदेव से प्रार्थना करी। हो लॉर्ड, आई एम टू वीक। मैं बहुत कमज़ोर हूँ टू फ्लाई, उड़ने के लिए। ऑल माई ब्रदर्स आर माई वीक बॉडी हेयरिंग द क्वेल्स इमोशनल वर्ड्स। जब चिड़िया के इतने इमोशनल वर्ड उसने बोले शब्द, तो द फायर गॉड टुक पिटी ऑन इट एंड रिट्रीटेड विदाउट हार्मिंग द नेस्ट। तो भगवान ने उसको बचा लिया, उसके घोंसले को कुछ भी नहीं हुआ। तो दोस्तों, स्टोरी कैसी लगी आपको कमेंट में ज़रूर बताना। आई होप आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं एक और प्यारी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।